back to my channel. So right now I'm at Binder West and this is the location. So I've just came over here to do some photography of this new bike. This is the bike, Honda CBR 600 limited edition. भाई आवाज़ सुननी है इसकी और ये रहे हमारे मिश्रा जी ये मेरा दोस्त शेरा। बाइक स्टार्ट हो रही है। So guys अभी साउंड टेस्टिंग है। तो अभी गाइज आप लोग ने सुना बाइक का एग्जॉस्ट साउंड। इसमें योशीमुरा का एग्जॉस्ट साउंड लगा हुआ है जो कि बहुत ज़्यादा लाउड है, मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा लाउड है। कल हम लोग इसके साथ ड्रैग रेस भी खेल रहा था, 5th गियर पे था और वो 2nd गियर पे था और मुझे ओवरटेक करके कब से आगे निकल चुका था। बहुत मज़ा आया। गाइज अभी मैं आपको इस बाइक के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। ये 600 सीसी की बाइक है जिसमें 100 bhp का हॉर्स पावर है और 64 Nm का कुछ टॉर्क है। ये 4 इनलाइन सिलेंडर बाइक है और ये बाइक के बारे में ख़ास आपको एक चीज़ बताता हूँ, 1 मिनट। सो ये बाइक BIC खेल कर आ चुकी है, बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट। वाओ, क्या बताऊँ। एनीवेज ये बाइक है 2002 मॉडल का, लेकिन फिर भी इसका नॉइज़ साउंड ओ फक, इट्स लाइक सुपर क्रेजी। रिएक्शंस तो पूछो मत, कैसे कैसे रिएक्शंस मिले हम लोग को रोड पे। सीरियसली आई कांट एक्सप्रेस, आई कांट कमेंट, बट सुपर बाइक। एनीवेज मेरे पीछे है सॉल्ट पैंस। हम लोग घूमते घूमते यहाँ पे पूरा एक्सप्लोर कर रहे। एक से एक सॉल्ट पैन है यहाँ पे, देख रहे हो पीछे पूरा वाइट। So guys, that's all for now. So I'm just about to end this vlog. I hope you all enjoyed the video. So if you like the video, like the like button and do subscribe my channel. Thank you so much.